अरे दैया, अगर ऐसा ही होता रहा तो जल्द ही ये लड़का दुनिया का अमीर आदमी बन जाएगा, क्योंकि ये लड़का ने हाल ही में कुछ ऐसा बना डाला है जिसे देखने के बाद हार्ट अटैक आना तो पक्का है। दरअसल दोस्तों, ये लड़का बहुत ही बड़ा कलाकार होता है और इसका छोटा सा दुकान होता है। एक दिन होता यह है कि इस लड़के के दुकान पर बहुत ही अमीर व्यक्ति आता है और कहता है कि मुझे एक ऐसा गिफ्ट चाहिए जो यूनिक हो। अगर तुम ऐसा कर देते हो तो मैं तुम्हें अभी के अभी 10 लाख रुपए दे दूंगा। और जैसे ही ये लड़का ये बात सुनता है तो फटाफट अपने काम में लग जाता है और उस अमीर व्यक्ति के लिए लास्ट में एक ऐसा गिफ्ट बना देता है जिसे देखने के बाद आप भी हैरान हो जाओ। लेकिन उसे देखने से पहले दोस्तों, आजकल इन लड़कियों के लिए तो खूब लाइक करते हो, लेकिन आज मैं देखता हूँ इस गरीब बाप के लिए कितने लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट बॉक्स में अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर भेजें। और जो इतना भी नहीं कर सकता है वह इस वीडियो को यहीं पर छोड़ दे। देखो दोस्तों, लास्ट में तो रिजल्ट आपके सामने है और ये लड़का कितना प्यारा गिफ्ट बना देता है, मतलब गजब यार।